विंटर्स तो आ गए और साथ में बहुत सारा कफ और कोल्ड भी आ गया है, तो चलिए कुछ स्पेशल बनाते हैं। सो गुड। एक पैन में ऐड कर देंगे घी, एक इलायची, 2 से 3 चम्मच बेसन और अच्छे से इसको रोस्ट कर लें। देन ऐड कर देंगे ड्राई जिंजर पाउडर और टर्मरिक पाउडर, ड्राई जिंजर मतलब सौंफ का पाउडर, और चॉप किए हुए आमंड्स। देन ऐड कर देंगे मिल्क और इसको करेंगे अच्छे से बॉयल। मैंने यहाँ पे केसर भी ऐड किया है जो कि टोटली ऑप्शनल है, और ब्लैक पेपर पाउडर कंपलसरी है। अच्छे से इसे 2 से 3 बॉयल आने तक बॉयल करें। थोड़ा-सा जब थिक हो जाए तो गैस को टर्न ऑफ कर दें और ऐड कर देंगे इसमें हम जैगरी। अच्छे से मिक्स कर लें और इसको गरमा-गरम सर्व करें। इससे आपका कफ कोल्ड में बहुत रिलीफ मिलेगा और आपकी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करेगा। एन्जॉय!